दोस्तों ये सवाल जो है रेलवे के एग्जाम में जो है बहुत बार पूछा गया है। इसमें कह रहा है कि यक्स का मान क्या होगा। ठीक है, इसमें यक्स का मान ज्ञात करने के लिए जो है इसको हम यक्स बराबर कर देंगे 0.004 कर देंगे, यहाँ पे 0.8 कर देंगे, इसमें जो है 10,000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, ठीक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, इसका वैल्यू आपका आ जाएगा 40 आ जाएगा। यहाँ पे जो है जिसके पास जो इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 मल्टीप्लाई 1000 बचेगा, यहाँ पे 10,000 है, 1000 हो जाएगा। फिर इसको 8 पंजे 40 कर दोगे, यहाँ पे 5/1 10,000 है, तो यहाँ पे इसको लिख दोगे 0.10 जितने जीरो इधर दिए गए 0.05, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऐसे ही शॉर्ट वीडियो के लिए हमें आप फॉलो करें। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।